इस गाड़ी में सेल्फ मारने में एक अजीब सी हरकत हो रही है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही है। इसका सेल्फ उतार के चेक कर दिया है, ये सेल्फ ठीक है। आप देख सकते हैं इसकी गरारी बिल्कुल फिट फोर है। जब इसमें सेल्फ लगा रहे हैं, गाड़ी के अंदर स्टार्ट कर रहे हैं, तो स्टार्ट होने से पहले खड़ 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 की आवाज़ आ रही है। इसलिए इस गियर बॉक्स को डाउन करके इसके फ्लाई व्हील को चेक करते हैं, इसके अंदर क्या दिक्कत है। ये गाड़ी SML है, बहुत पुराना मॉडल है। देख सकते हैं इसके गियर बॉक्स को, इसकी हाउसिंग सिल्वर की होती है। ये इसके न्यूट्रल तार भाई उड़ाना खोल के जग हमने इसके बोल्ट सारे खोल दिए हैं। अब इसको नीचे डाउन करते हैं। ये देख सकते हैं बहुत पुराना मॉडल है ये इस गाड़ी के अंदर टर्बो भी नहीं है, सादी गाड़ी है ये। अब तो ये गाड़ी देखने के लिए नहीं मिलती हैं, 2-4 ही रह गई हैं। कुछ मालिक लोग, जो हमारी धरोहर होती है, ये उस टाइप की गाड़ी बची है। ये इसके अंदर जैसे आजकल टर्बो का ज़माना है, ये सादी गाड़ी है, देख सकते हैं आप। और इन गाड़ियों में ये लैंड पंप हुआ करते थे, जो आज भी चल रहे हैं। इस लैंड पंप के अंदर एक बेनिफिट होता था कि अगर इसके अंदर 4 प्लंजर होते थे, और आजकल की जो गाड़ी है उनके अंदर 1 प्लंजर होता है। अगर वो 1 प्लंजर ख़राब हो जाता है तो गाड़ी हमारी स्टार्ट होनी बंद हो जाती है। लेकिन इन गाड़ियों के अंदर एक खासियत थी कि अगर इसके अंदर 4 प्लंजर थे, अगर एक ख़राब भी हो जाता है तब भी हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाती थी, मंजिल तक आ जाती है। वो गाड़ी रास्ते में खड़ी हो जाती है, नहीं खड़ी होती है। ये देख सकते हैं ये लाइन पंप। अब तो इन गाड़ियों आने वाले वक्त में ये नए मिस्त्री नहीं पहचान पाएंगे कि ये क्या चीज़ है। इस गाड़ी के ये पाइप 2 फट गए थे, जेन्युइन पाइप नहीं मिले, क्योंकि पुराना बहुत मॉडल हो गया है, इसलिए अलग से 2 पाइप लगाए हैं हमने सप्लाई देने के लिए से डीजल की। अभी हमारा गियर बॉक्स डाउन होने वाला है, उसके बाद देखते हैं उसके अंदर क्या सिस्टम ख़राब हो रहा हमारा, जो हमारी गाड़ी सेल्फ अच्छे से नहीं ले पा रही है। हमने इसका निरीक्षण करा तो ये इसका जो फ्लाई व्हील का कड़ा है ये उल्टा लगा है। अब इसको खोल के उल्टा करते हैं। आप देख सकते हैं इसमें, इसको निकालते हैं बाहर, इसमें नया लगाते हैं। ये हमने कड़ा निकाल दिया है, ये देख सकते हैं आप, ये खराब हो रहा था कड़ा। अब हम ये नया ये कड़ा लेके आए हैं, इसको फिट करते हैं। ये नया न्यू कड़ा हमने SML का, ऐसा कंपनी का होगा। हाँ, इसमें एक तरफ टेपर होता है, तो ये बाहर साइड रहती है, और जो ये प्लेन रहता है एकदम एक सा, ये अंदर आएगा। अब इसको कड़ा, ये ऐसे तो फिट नहीं होगा, अब इसको गर्म करते हैं। जब तक ये कड़ा गर्म नहीं होगा जब तक ये फिट नहीं होगा। हमने ये कड़ा यहाँ से फ्लाई व्हील का ये निकाल दिया है। अभी हम दूसरा कड़ा गर्म करके लगाएंगे, ऐसे ये इसके अंदर नहीं घुसेगा। इसके लिए हमें थोड़ा प्रदूषण करना पड़ेगा। ये हमने कड़े को बहुत ज़्यादा गर्म कर दिया है। अब इसको लगाते हैं गाड़ी के अंदर। ये कड़ा हमने इसके अंदर बैठा दिया है। अब ये ढीला है, थोड़ी देर में
ये जाम हो जाएगा। थोड़ा कपड़ा दे देना, गर्म बहुत है। कपड़ा है थोड़ा सा? तेरे बगल में है तो है हमें हाँ दे दे जोर निकल तो फाड़ गाड़ी हिल जाएगी बिल्कुल। ये गियर बॉक्स चढ़ा दिया है। इसके ये 2 बोल्ट, एक साइड में इधर, एक इधर, सेम पोजीशन इधर भी है। गियर बॉक्स ये चढ़ा दिया है। अब इसको करते हैं फिट को। इसकी ताने लगाते हैं। पुराने मॉडल में किस टाइप से ताने होती थी आप देख सकते हैं। ये भी अभी लगाते हैं इनको, फिर बाद में स्टार्ट करते हैं गाड़ी। ये इस टाइप से इसकी ताने लगती हैं पुराने मॉडल में। ये गियर बॉक्स साइड सामने के 19 के बोल्ट लगा दिए हैं।